जय सांग मैंने गीता किचन ओडिया को आपण मानक स्वागत। आपण मानक सहित मु आज रेसिपीटी शेयर करी चार। आपण मैंने शीत हो वर्षा हो कि खरा दिन हो सब तो चा निश्चय पीउथिबे। मु आज शेयर करी आपण मानक सहित मसला चाहा। एटा बहुत कम समय रे आपण प्रस्तुत करी पी परिवे। आपण माने सकाळे हो कि संध्या रे हो आपण तयारी करी कि पी परिवे। आशा करूची आपण मानक मोर ए चार रेसिपीटी भल लागिवो। जदि भल लगे ताल मो चैनल को लाइक करेंगे, सांग सहित निश्चय शेयर करेंगे। आउ जदि मो चैनल नुआ अच्छा ताले प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब करने को भूलिए। आउ जदि एमती नुआ नुआ वीडियो नोटिफिकेशन चाहते ताले बेल आइकन को प्रेस करने को भूलिए। एवं चलते देखा आज रेसिपी आपाई कौन कौन सामग्री मु व्यवहार कर चलतु। मसला चा प्रस्तुत करने मु 1 कप रे 3 कप पानी नहीं कारण मत 2 कप चा प्रस्तुत करार अच्छी। तो से मु 3 कप पानी व्यवहार करी कारण 3 कप पानी व्यवहार करने द्वारा आमर गोटे कप जिते चा फुटो से टाइम रे गोटे कप पानीटा मरीज आउ 2 कप ही आमर चा रमर चाटा स्वादिष्ट प्रस्तुत हम। 2 कप चा प्रस्तुत करने मुझे यही चामच रे गोटे चामचर चापती नहीं। आपण मैंने चापतीटा निश्चय मापिकी नेबे ताहले आपणकर चाटा भल लगे। नचेत आपण जदि बेसी परिमाण रे चापती नहीं जाउचंदी ताहले चाटा आपणकर कसालिया टाइप रो लगे। चारे बहुत भल स्वाद आसवाई और स्वाद को बालांस करने मुझे अल्प टिके लुणर व्यवहार करी। आपण मैंने लुणटा पूरा कम ही नेबे। मुझे गोटे चामच महूर व्यवहार करी। आपण मैंने निश्चय मसला चाह जो प्रस्तुत करुँच आ नाली चाह से टाइम रे आपण महूटा निश्चय यूज करेंगे कारण आर टेस्टा बहुत भल आनी था चारे। जेहे मुझे महूर यूज करी चारे से मुझे अल्प गोटे चामच चीनीर व्यवहार करी। आपण मैंने चाहिए आपण स्वाद अनुसार आपण चीनीर व्यवहार करें। आम जेहेतु मसला चा प्रस्तुत करुचे से मुझे नहीं अल्प किसी तुलसी पत्र ता सहित अल्प किसी अदा मु ग्रेड कर ता सहित गुजराती आ गोलमरिचर गुंड आ फाळे लेंबू एटा मु को टाइम रे यूज करी सेटा आपण मानक देखई नेबी। प्रथम आम चा प्रस्तुत करने मु गैस ऑन करी पानी को बसई नहीं दिली। एबे पानीटा देखते आपण मैंने फुटी आसलानी। यही टाइम रे आम जो चा पत्ती रखी ताकू पकई नवा। आपण मैंने पानीटा फुटिला परे ही चा पत्ती पकेबे ताहले आपणकर चाटा बहुत भल टेस्टी लगे। यही टाइम रे आपण मैंने जितेबाला देखिए जे पानी फुटिलानी चा पत्ती पकेला परे आपण मैंने गैस रो फ्लेम टी लो को नहीं आसबे। आपण मैंने पूरा लो को आनिले चाटा आपणकर बहुत भल से फुटिबो। एबे आपण मैंने देखंतु चाटा हमर बहुत भल से फुटिलानी। एबे हमें जो तुलसी पत्र रखी थिले ता सहित गुजराती गोलमरिच और अदा ताकू ए टाइम रे ही आमे पकई नबा। ए टाइम रे पकेबा द्वारा हमर चाटा फुटुची आ एटा मध्य बहुत भल से ता सहित फुटिबो आ तार वासना ता फ्लेवरटा मध्य चारे बहुत भल आसीबो। एबे हमें जो लुण रखी थिले सेटा मध्य पकई नबा। ए टाइम रे एबे हमें जो चीनी रखी थे सेटा ये टाइम रे पकई नवा। जिते चाटा आमर बहुत भल से फुटुथिबो से टाइम रे आमे लुण चीनीटा पकेबा। चाटा जिते आपण मैंने बसैबे पूरा 10 मिनिट पर्यंत आपण मैंने फुटिबा को देबे लो फ्लेम रे। जेमिति आपण मैंने देखिए जे जो पर्यंत आपणकर पानी थिला ता तळ को पानी अल्प टिके खसिलानी ताहले आपण मैंने जानी परिबे जे चाटा आपणकर हे गलानी कारण आमे 3 कप पानी देइथिले 3 कप रो गोटे कप पानी मरी जिवो और 2 कप रे ही चा प्रस्तुत हबो ताहले हमर चाटा पीबा को स्वादिष्ट लागिवो। एबे आपण मैंने देखंतु हमर चाटा भल से पूरा फुटी सारिलानी आमे 3 कप पानी देइथिले ताठो कम मध्य हे गलानी। देखंतु ए टाइम रे आपण मैंने जानि परिबे जे चाटा आपणकर पूरा भल से हे गलानी आ तार मध्य गोटे बहुत भल वासना आसीबो। एबे चलंतु आमे चाटा को छाणी नबा। प्रथमे चा को छाणिबा पूर्व मु 2टी कप नहीं
आमे जो रखी महू यही टाइम रे ही पकेबा। आपण चाटा जितेबाला छाणिबे ता पूर्वर ही महूटा कप्रे पकेबे। बिल्कुल भी चा छाणिला परे आपण महूटा पकेबेनी। प्रथम आपण महूटी पकेबे तापर जाइकी चाटी छाणिबे। एबे आमे जो लेंबू फाड़ी रखी सेटा मध्य एमिति 2 कप रे अल्प अल्प करी लेंबू रस को चिपुड़ी नबा। एबे 2 कप रे आमे भल से फाळे लेंबू को चिपुड़ी नहींचे। एबे आमे जो चागु करिकी रखी सेटा एबे आउपरे छाणी नबा। देखो आपण माने एई टाइम रे ही आपण माने छाणिले आपण जो महू आ लेंबूटा आमे पकेइथिबा सेटा बहुत भल बास्ना आ फ्लेवरटा चारे बहुत भल आसीबो आ पीबा को मध्य बहुत भल आपण मानकु लागिवो। एबे आपण मैंने देखो मो चा को पूरा छाणी नहीं। एबे आमे चामच पछपटे एमती घाटी नवा। आमे जो लेंबू आ महू पकईले सेटा भल से पूरा चा सहित आपण मानकर मिसीजिव आ पीबा को बहुत भल मध्य लागिवो। एबे आपण मैंने देखो आमर तो चा रेडी हो गला मसलादार चा। आपण मैंने निश्चय मोर ये रेसिपीटी ट्राए करेंगे। एवं जेहेतु शीत दिन अच्छे आपण मानक पीवा को मध्य ये चाटा बहुत भल लगे कारण एवं ठंडा काश अच्छी जदि आप पीबे सेटा देह पाई भल होता है। आशा करुँच आपण मानक मोर ये रेसिपीटी भल लगे। जदि भल लगे मो चैनल को लाइक करेंगे सांग मान सहित निश्चय शेयर करेंगे। आदि मो चैनल नुआ अच्छा प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब करने को भूलें। आदि एमती नुआ नुआ वीडियो नोटिफिकेशन चाहूँगी ताले बेल आइकन को प्रेस करने को भूलें। एवं रखुची जय जगन्नाथ। आसबि आउ गोटे नुआ रेसिपी नहीं। नमस्कार।